हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका लर्न हब यूट्यूब चैनल में। अगर आप स्टूडेंट हैं और पढ़ाई करते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा नाम है रोहित गुप्ता और इस वेल्डिंग के कोर्स में आज आपका लेक्चर नंबर 13 है। तो आज इस 13th लेक्चर में मैं आपको थर्मल वेल्डिंग के बारे में पढ़ाने वाला हूँ। तो उससे पहले अभी आप लोग गैस वेल्डिंग के बारे में पढ़ा हुआ था। तो थर्मिड वेल्डिंग सबसे ज़्यादा पूछने वाला क्वेश्चन है थर्मिड वेल्डिंग से कि थर्मिड वेल्डिंग का एप्लीकेशन कहाँ है। थर्मिड वेल्डिंग का यूज़ हम लोग रेलवे ट्रैक के फैब्रिकेशन में करते हैं। फैब्रिकेशन में नहीं, मतलब मेंटेनेंस में करते हैं। कि मान लो जो पटरियाँ होती हैं रेल में जो बिछी रहती हैं, रेलवे ट्रैक होता है, उनमें अगर कहीं कोई क्रैक या कुछ प्रॉब्लम आ जाती है तो उस क्रैक को वेल्डिंग करने के लिए हम लोग थर्मिड वेल्डिंग का यूज़ करते हैं। तो थर्मिड वेल्डिंग का यूज़ कैसे करते हैं, ये फिगर है इसका, देख लीजिए। इसमें सबसे ऊपर फ्लास्क होता है, ठीक है। अब फ्लास्क में हम लोग सबसे पहले इसमें Fe2O3 पाउडर डालेंगे और एल्युमिनियम पाउडर डालेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, ये दोनों मटेरियल आपस में बहुत जल्दी रिएक्ट करते हैं। तो ये आपस में रिएक्शन करके हीट जनरेट करेंगे। हीट जनरेट करेंगे तो ये दोनों मोल्टन मेटल में कन्वर्ट हो जाएंगे। और जब ये बर्न होंगे, जब ये हीट जनरेट करेंगे तो ये दोनों मटेरियल आपस में बर्न होंगे और बर्निंग का ये रिएक्शन है। यहाँ पे हम लोग Fe2O3 भी यूज कर सकते हैं, CuO भी यूज कर सकते हैं और Cr2O भी यूज कर सकते हैं। तीनों में क्या होता है कि जब हम मिक्स करते हैं तो Fe, Cu और Cr तीनों आपस में अलग हो जाते हैं। मतलब अगर रेलवे ट्रैक में तो हम Fe2O3 ही यूज करते हैं, तो जिसमें कि Fe अलग हो जाता है और Fe जो अलग हुआ है वो अलग रहता है और Al2O3 फॉर्मेशन भी हो जाता है। तो Fe जाके नीचे बैठ जाता है और वेल्डिंग करना शुरू कर देता है और एल्यूमिनियम ऊपर तैरता रहता है, जिसको हम लोग अलग कर लेते हैं। तो थर्मिड वेल्डिंग के बारे में देख लेते हैं। इन दिस थर्मिड वेल्डिंग, थर्मिट मिक्सचर इज इग्नाइटेड इन द क्रूसिबल और क्विक रिएक्शन ऑफ थर्मिट मिक्सचर। मतलब जो रिएक्शन होती हैं वो कहाँ होती हैं, यहीं पे होती हैं, स्प्रू में। तो इसलिए इसी के बारे में कह रहा है कि यहाँ हम लोग कोई एक्सटर्नल सोर्स नहीं देते हैं हीट के लिए। आपस में जो रिएक्शन से जो हीट आती है उसी का हम लोग यूज़ कर लेते हैं। 3 मेगाजूल एनर्जी कैन प्रोड्यूस फ्रॉम दिस हीट, ठीक है। और दिस हीट विल बी यूज टू कन्वर्ट आयरन इनटू लिक्विड फेस। तो जो आयरन है वो उसको हम लोग पिघलाने के लिए इसका रिएक्शन का यूज़ करते हैं, क्योंकि जब ये पिघलेगा तभी ये नीचे जाएगा और वेल्डिंग कर देगा। अगर ये पिघलेगा नहीं तो ये आपस में वेल्डिंग नहीं हो पाएगी। To fill the workpiece, this process Al2O3 will be formed. This will act as a slag और protect the molten slag. अब देखिए यहाँ पे Fe और Al2O3 दो चीज़ें बन गई। तो जो Fe का यूज होता है वो तो रेलवे ट्रैक के वेल्डिंग में हो जाता है और Al2O3 ऊपर तैरता रहता है, जो कि सील्डिंग का काम करता है। मतलब इन्वायरमेंट से इसका कोई कनेक्शन ना हो पाए तो सील्डिंग का काम Al2O3 करता रहता है। अगर रेलवे ट्रैक की जगह कहीं और आपको इसका यूज़ करना है, तो अगर Cu का आपको कॉपर का वेल्डिंग करना है किसी मटेरियल में, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं CuO का और एल्यूमिनियम का। तो Al2O3 अलग हो जाएगा और Cu अलग हो जाएगा। इसी प्रकार Cr क्रोमियम के साथ भी आप ऐसा कर सकते हैं। तो ये थर्मिड वेल्डिंग के बारे में मैंने आपको काफ़ी कुछ बता दिया। तो ये सारा कुछ था थर्मिड वेल्डिंग के बारे में। तो देखिए अभी तक आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा वो मैं थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ। ये लेक्चर नंबर कौन सा था, लेक्चर नंबर 13 था ये। तो 13th लेक्चर तक आपने अभी तक वेल्डिंग के बारे में पढ़ लिया, आर्क वेल्डिंग के बारे में पढ़ लिया, उसके न्यूमेरिकल लगाए, और फिर उसके बाद तो आप लोगों ने मेल्टिंग एफिशिएंसी पढ़ी, वेल्डिंग एफिशिएंसी पढ़ी, उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल लगाए, फिर आर्क वेल्डिंग पढ़ा। और आज हम लोगों ने पढ़ा दूसरा वेल्डिंग दूसरा टॉपिक जो कि है थर्मिट वेल्डिंग। तो इन सभी वेल्डिंग प्रोसेस से आप लोगों को काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो आई होप कि आप लोगों को सारा कुछ समझ में आया होगा। अगर कभी भी कोई किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो
तो आप तुरंत कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपकी यहाँ पूरी हेल्प की जाएगी। हाँ, और इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मुझे फॉलो कीजिए, क्योंकि मैं मैकेनिकल से रिलेटेड धीरे धीरे सारे कोर्स लेके आ रहा हूँ। तो अगर आपको सारा कोर्स एक जगह मिलता है तो दैट इज़ द बेस्ट ऑप्शन फॉर यू। तो इसीलिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ। थैंक यू।